हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिंक के मेटल ग्रेन्यूल्स, जिंक के ग्रेन्यूल्स ले लिए हैं। जैसे आप देख रहे हैं ये हाइड्रोजन गैस निकल रहा है। ये एसिड में जिंक के ग्रेन्यूल्स मिल चुके हैं और हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो रहा है। जैसे ही हम इस कैंडल को, ठीक है, इस फ्लास्क के ऊपर ले जाएंगे तो हाइड्रोजन गैस जो इवॉल्व हो रहा है वो पॉप साउंड देगा। ये हाइड्रोजन गैस का टेस्ट होता है, जैसे आप देखेंगे।